तो आज मैं आपसे शेयर करूँगी बहुत ही जल्दी बन जाने वाले स्नैक्स की रेसिपी, जो बच्चे तो मांग के खाएंगे, बड़ों की भी मौजें लग जाएंगी। बड़े भी बार बार बनाने की फरमाइश करेंगे। आप बच्चों के लंच बॉक्स में भी इन्हें डाल के क्विक से बना के दे सकते हैं। इन्हें आप फ्रीज़ करके रख सकते हैं। तो ये बहुत ही टेस्टी और क्विक सी रेसिपी बनाने के लिए मेरी वीडियो को फुल वॉच करें, लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो चलिए मज़ेदार से क्रिस्पी से हम ये स्नैक्स बनाना स्टार्ट करते हैं।